ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله ارسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا فصلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الدين عند الله الاسلام محترم امیر تنظیم اسلامی حلقہ گوجرہ والا ڈویژن جناب شاہد رضا صاحب ناظم تربیت جناب خادم حسین صاحب اور معزز خواتین حضرات اسلام اور سیکولرزم ایک دلچسپ موضوع بھی ہے اہم بھی ہے اور متنازع بھی آپ نے بڑے متضاد جملے سن رکھے ہوں گے اسلام اور سیکولرزم کے حوالے سے آپ نے کچھ لوگوں کو یہ رائے رکھتے ہوئے سنا ہوگا کہ اسلام میں سیکولرزم کی گنجائش ہے اور اسلام کو سیکولرزم سے کوئی خطرہ نہیں ہے اور سیکولرزم اسلام کو اکوموڈیٹ کرتا ہے اور بعض لوگ یہاں تک جاتے ہیں کہ اسلام کے لیے آج دنیا میں بہترین سہارا سیکولرزم ہے اس کے برعکس آپ نے یہ بھی سن رکھا ہوگا کہ اسلام کی اصل دشمنی سیکولرزم کے ساتھ ہے اور اسلام میں سیکولرزم کی کوئی گنجائش نہیں ہے اور سیکولرزم اسلام کا جڑ سے مخالف ہے وہ اسلام کے وجود کو تسلیم نہیں کرتا آئیے آج ہم جائزہ لیں ٹھنڈے دل سے بالکل موضوعی انداز میں کہ حقیقت کیا ہے اسلام عربی زبان کا لفظ ہے اور سیکولرزم انگریزی زبان کا عربی میں اسلام کے معنی سبمیشن کے ہیں کسی کے حوالے کر دینا ہتھیار ڈال دینا اور اسلام اصطلاح میں ہمارے دین کا نام ہے دین بنیادی طور پر عربی زبان میں کہتے ہیں بدلے کو جیسے سورہ فاتحہ میں آیا مالک یوم الدین بدلے کے دن کا مالک یا ملک یوم الدین بدلے کے دن کا بادشاہ یہی لفظ جب دال کی زبر کے ساتھ آتا ہے دائن تو اس کے معنی ہے قدس سورہ بقرہ میں ہے یا الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الى اجل مسمى اے مسلمانوں جب تم آپس میں قرض کا معاملہ کرو تو اس کو تحریر کر دیا کرو پھر یہی لفظ راستے کے معنی میں آیا ہے جیسے سورۃ الکافرون میں لکم دینکم ولی دین تمہارے لیے تمہاری راہ اور میرے لیے میرے پھر یہ لفظ سورہ یوسف میں قانون کے معنوں میں آیا ہے حضرت یوسف علیہ السلام جیسا کہ آپ جانتے ہیں قصہ یوسف کے حوالے سے کہ وہ بادشاہ خود نہیں تھے بلکہ بادشاہ نے انہیں ایک بہت بڑا منصب عطا کیا تھا اسے آپ وزیر خوراک بھی کہہ سکتے ہیں وزیر خزانہ بھی کہہ سکتے ہیں
سوائل ریسورسز کے اوپر ذمہ دار وزیر بھی کہہ سکتے ہیں. اب وہ بادشاہ کے قانون کے پابند ہے اور کسی بھی شخص کو ڈیٹین کرنا، کسی بھی شخص کو حراست میں لینا ان کے اختیار میں نہیں تھا. ایک ہی صورت تھی کہ کوئی چوری کرے تو چور کو حراست میں لیا جا سکتا تھا. تو قرآن مجید نے سورہ یوسف میں سے یوں بیان کیا ہے، ذالک کدنا لیوسف، یوں ہم نے پلان کیا یوسف کے لیے علیہ السلام، ما کان لیاخذ اخاہ فی دین الملک، اس لیے کہ بادشاہ کے دین میں، بادشاہ کے قانون میں وہ اپنے بھائی کو ڈیٹین نہیں کر سکتے تھے. اور پھر دین ہمارے مذہب کے لیے، ہمارے دین کے لیے استعمال ہوا، ان الدین عند اللہ الاسلام، یعنی اللہ کے نزدیک دین، اللہ کے نزدیک نظام زندگی، طرز زندگی تو اسلام ہی ہے. اور آخری بات سورہ مائدہ میں کہہ دی، الیوم اکملت لکم دینکم، آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا، واتممت علیکم نعمتی، اور تم پر اپنی نعمت تمام کر دی، ورضیت لکم الاسلام دینا، اور میں تمہارے لیے اسلام سے راضی ہوا بطور دین کے. اب آئیے دوسری طرف سیکولرزم. انگریزی زبان میں کسی لفظ کا اصل مفہوم جاننے کے لیے انگریزی زبان کے جو سورسز ہیں انہی کی طرف دیکھنا پڑتا ہے، اور کسی لفظ کا جو مفہوم انگریزی ڈکشنریز، آکسفورڈ یا چیمبر میں بیان ہو جائے اس کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا. اس لیے یہ کہ انگریزی زبان میں یہ اتھارٹی کی حیثیت رکھتی ہیں، آکسفورڈ ڈکشنری اور چیمبرز ڈکشنری جو ہے یہ انگریزی زبان کی اتھارٹی ہے. آکسفورڈ ڈکشنری میں سیکولرزم کے بارے میں کیا کہا گیا ہے، اس کے لیے جب میں نے آکسفورڈ ڈکشنری کے دو ایڈیشن کی طرف رجوع کیا جو میرے پاس تھے، سیکولرزم کا لفظ دو حصوں کا پر مشتمل ہے، سیکولر اور ازم. ازم کہتے ہیں نظریے کو، فلسفے کو. سیکولرزم کی طرح اور بہت سے الفاظ آپ کو معلوم ہیں، کمیونزم، سوشلزم، پینتھیزم، مونوتھیزم. تھیو کہتے ہیں مذہب کو انگریزی میں، اور ازم مذہبی فلسفہ، تھیولوجی. مونوتھیزم توحید کا انگریزی میں ترجمہ کیا تھا، مونو کہتے ہیں ایک کو، مونوتھیزم وہ مذہبی تصور کے جو ایک ہونے پر مشتمل ہے، ایک ہونے پر موقوف ہے، ایک ہونے پر بیس کرتا ہے، تو یہ مونوتھیزم ہے. سیکولرزم دو الفاظ کا مجموعہ ہے، سیکولر اور ازم. سیکولر کہتے ہیں دنیاوی، یہ انگریزی ڈکشنری آکسفورڈ میں اس کی تعریف کی گئی، ورلڈلی، ریلیٹڈ ٹو دس ورلڈ، یعنی اس دنیا سے متعلق، آخرت سے متعلق نہیں، ورلڈلی، ناٹ ریلیجس اور اسپرچل، یہ سیکولر کے معنی. لیکن جب یہ لفظ، یعنی اس معنی میں لوگ کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ اسلام کے جو دنیاوی پہلو ہیں وہ اسلام کے سیکولر پہلو ہیں، لہذا اس سے کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے. اسلام کے وہ امور کے جو اخروی زندگی سے متعلق ہیں وہ مذہبی امور ہیں، اور جو دنیاوی زندگی سے متعلق ہیں وہ سیکولر امور ہیں. لیکن جب آپ اس لفظ کو فردر ٹریس کرتے ہیں تو اس کی اصل حقیقت کھلتی ہے. سیکولر کا لفظ جب ورب ہو کر آتا ہے تو سیکولرائز، تو آکسفورڈ ڈکشنری کے ایڈیشن میں سے بیان کیا گیا، ٹو ریڈیوس دا رول آف ریلیجن ان موریلٹی اینڈ ایجوکیشن. مورل
और इमोरल, यानी मोरालिटी कहते हैं उस कानून और जाब्ते को जिसमें यह तय किया जाता है कि क्या सही है क्या गलत है। मॉरल लॉ कहते हैं इस बात को तस्लीम करने को कि झूठ बोलना बुरा है, चोरी बुरी है, खयानत बुरी शय है, इसे कहते हैं मॉरल लॉ। तो मोरालिटी अच्छा क्या है बुरा क्या है यह तय करना, इसे कहते हैं मोरालिटी। तो टू रिड्यूस द रोल ऑफ रिलीजन इन मोरालिटी एंड एजुकेशन, यानी यह तय करने में कि क्या सही है क्या गलत है, इसमें मजहब के अमल दखल को कम से कम करना, यह है टू सेकुलराइज। और दूसरा लफ्ज है एजुकेशन, इससे मुराद यह है कि किसी भी मुल्क में राय निजामे तालीम में मजहब का अमल दखल कम किया जाए। यानी मुसलमान मस्जिद में क्या पढ़ाते हैं पढ़ाते रहे, हिंदू अपने इबादत खाने में क्या पढ़ाता है पढ़ाता रहे, ईसाई चर्च में क्या पढ़ाता है पढ़ाता रहे, यहूदी सिनेगॉग में क्या पढ़ाता है पढ़ाता रहे। लेकिन वो निजाम तालीम जो पूरे मुल्क में राइज हो स्कूल सिस्टम में, उसमें मजहब का अमल दखल कम से कम हो, यह है टू सेकुलराइज। उसके बाद लफ्ज सेक्युलरिज्म, यानी इसे मैंने ट्रेस किया तो 1995 के जो एडिशन है ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी का, उसमें इसकी तारीफ यूं थी, बिलीव that laws and education should be based on facts and science etc rather than religion, belief, इस बात पर ईमान रखना, यह बात तस्दीक करना, यह मानना कि कवानीन और निजामे तालीम हकायक और साइंस पर मबनी होना चाहिए वगैरह वगैरह, ना कि मजहब। फिर दोहरा रहा हूं, बिलीव दैट लॉज एंड एजुकेशन शुड बी बेस्ड ऑन फैक्ट्स एंड साइंस एक्सेट्रा रादर देन रिलीजन, ये मानना कि कानून में क्या होता है, क्या जायज है क्या नाजायज है, क्या अलाउड है क्या अलाउड नहीं है, क्या परमिसिबल है क्या परमिसिबल नहीं है, क्या लेजिटिमेट है क्या लेजिटिमेट नहीं है, ये मजहब डिसाइड ना करे, इसका फैसला मजहब ना करे, रिलीजन ना करे, बल्कि इसका फैसला हकायक और साइंस वगैरह की बुनियाद पर हो। क्या मानिए इसके लिए, कवानी जब बनते हैं उसमें कोई ना कोई हवाला होता है, पहले ये तीन अल्फाज समझ लें, फैक्ट्स एंड साइंस, फिर ये बात समझाऊंगा, हकायक और साइंस की बुनियाद पर, साइंस की जबान में हकायक वो है, वो चीजें वाकईतन हकीकी वजूद रखती हैं जो आंख से नजर आए, कान से सुनाई दें, या जबान से चखी जा सके, नाक से सूंघी जा सके, या हाथ से छुई जा सके, या कम से कम इन जराए से वेरीफाई की जा सके, उनकी तस्दीक की जा सके, एटसेट्रा एटसेट्रा,
या कम से कम मैथमेटिक्स की, रियाजी की कैलकुलेशन के जरिए से साबित की जा सके, तो वो हकीकी वजूद रखती हैं। और वो चीजें जो ना आंख से दिखाई दें, ना कान से सुनाई दें, ना जबान से चखी जा सके, ना नाक से सूंघी जा सके, ना हाथ से छुई जा सके, ना इन राय से तस्दीक की जा सके उनकी, और ना वो हिसाब किताब में आए, उनका कोई हकीकी वजूद नहीं है। मसलन इसमें लफ्ज आया तस्दीक की जा सके, साइंस दावा करती है कि यहां हर तरफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स फैली हुई, यानी कुछ लहरें हैं जो आसमान और जमीन के दरमियान मौजूद हैं, कि साइंस दावा करती है। लेकिन ये लहरें ना नजर आती हैं, ना सुनाई देती हैं, ना उनकी कोई खुशबू है, ना हम उन्हें जुबान से चख सकते हैं, ना हाथ छू सकते हैं। लेकिन अभी मेरे फोन की घंटी बजेगी और मैं आपसे बात कर लूंगा, साबित हो जाएगा कि हां कोई तो वास्ता था जिसने मेरे फोन को आपके फोन के साथ कनेक्ट कर दिया। तार कोई नहीं वहां पर, ये क्या है? ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के जरिए से हुआ। ये निर्णय कर रहा था कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का वजूद यहां पर है, अगर ये नजर नहीं आता, सुनाई नहीं देता, उसकी कोई खुशबू या बदबू नहीं है, उसका कोई जायका नहीं कि जो हम जुबान से चख सकें, वो हाथ से छुई नहीं जा सकती, लेकिन हम टीवी का स्विच ऑन करते हैं तो हजारों मील दूर की तस्वीर देख सकते हैं, हम एक दूसरे पर टेलीफोन के जरिए से कम्युनिकेट कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, उससे साबित हो जाता है कि हां इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का वजूद है। इसी तरह जो एक्सेट्रा है उसकी भी मिसाल आपको दे दूं कि हमने आज तक कोई चीज आवाज रोशनी की रफ्तार से चलाकर देखी नहीं। ये रोशनी की रफ्तार 186,000 मील फी सेकेंड है। हमारी बनाई हुई कोई चीज इस रफ्तार से चल नहीं सकती। हो जाती है और एटसेट्रा, उसकी मिसाल तक आपको दे रहा था कि रोशनी की रफ्तार पर हमने कभी कोई हरकत करके देखी नहीं, लेकिन आइंस्टाइन ने रियाजी की इक्वेशंस के जरिए से यह साबित कर दिया, रियाजी के हिसाब किताब से यह साबित कर दिया कि अगर कोई मादी जिस्म, कोई फिजिकल ऑब्जेक्ट, कोई चीज ज्यादा लफ्जों में अगर रोशनी की रफ्तार से हरकत करे तो तवानाई में तब्दील हो जाएगी और उसके लिए फासला सिफर हो जाएगा, उसके लिए टाइम इंफिनिट हो जाएगा और ये तब्दीलियां जो उसके वजूद में बाकी हो जाएंगी। हर साइंस का तालिब इल्म, फिजिक्स का तालिब इल्म इस बात पर यकीन रखता है कि ऐसा होगा। अब देखिए दूसरी तरफ, क्योंकि हम इस्लाम की रोशनी में सेकुलरिज्म को देखना चाहते हैं, यह तो रही सेकुलरिज्म की बुनियाद,
دوسری طرف ہے اسلام. اسلام کی پہلی بات کیا ہے؟ سورۃ فاتحہ کے بعد جہاں قرآن مجید کا اصل ٹیکسٹ شروع ہوتا ہے پہلی بات کیا ہے؟ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب. بلا شبہ یہ وہی کتاب ہے, یہ متقیوں کے لیے ہدایت ہے. کون سے متقی؟ الذین یؤمنون بالغیب, کہ جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں. غیب کیا ہے؟ یہی وہ نہ جو نہ آنکھ سے دکھائی دے, نہ کان سے سنائی دے, نہ ہاتھ سے چھوا جا سکے, نہ زبان سے چکھا جا سکے, نہ ناک سے سونگا جا سکے, اور نہ وہ ان ذرائع سے ویریفائی کیا جا سکے. وہ کیا ہے؟ وہ غیب ہے. ہمارے دین کی بسم اللہ کیا ہے؟ ہمارے دین کی پہلی بات کیا ہے؟ یؤمنون بالغیب, غیب کو ماننا. جبکہ سیکولرزم کی بنیاد کیا ہے؟ فیکٹس کو ماننا. اب فیکٹس جو ہے, ویسے تو ہمارے نزدیک سب سے بڑی فیکٹ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے, سب سے بڑی حقیقت اللہ تعالیٰ کا وجود ہے. جبکہ سیکولر ٹرمز کے اندر فیکٹ, سالڈ ریئلٹی وہ کیا ہے؟ وہ کہ جو غیب نہ ہو بلکہ حواس حفظہ کی گرفت میں آئے, یا کم سے کم ان ذرائع سے ثابت کیا جا سکے, یا میتھمیٹیکل کیلکولیشنز کے ذریعے سے اس کو ثابت کیا جا سکے. وہ تو حقیقی وجود رکھتا ہے, اور جو چیز ان ذرائع سے ثابت نہ ہو اس کا کوئی حقیقی وجود نہیں. اب لا شوڈ بی بیسڈ آن فیکٹس, سائنس سے کیا برابر؟ میں ایجوکیشن کو فی الحال نکال رہا ہوں. بلیو دیٹ لا شوڈ بی بیسڈ آن فیکٹس اینڈ سائنس ایٹسٹرا رادر دین ریلیجن. آپ کو معلوم ہے کہ کچھ عرصہ قبل امریکہ میں شراب پر پابندی لگائی گئی تھی, اسے پروہیبیشن ایکٹ کہتے ہیں. لیکن کیوں لگائی گئی؟ اس لیے نہیں کہ بائبل میں شراب حرام ہے. آپ کو شاید معلوم نہ ہو, بائبل میں بھی شراب حرام ہے. جیسے قرآن مجید میں حرام ہے, ایسے بائبل میں بھی حرام ہے. لیکن باوجود اس کے کہ امریکہ میں رہنے والے لوگوں کی اکثریت عیسائی ہے, یہ قانون بائبل کی بنیاد پر نہیں بنا تھا. یعنی جو ریفرنس جاتا ہے پارلیمنٹ میں, قانون پارلیمنٹ نے بنایا, لیکن ریفرنس کیا تھا؟ بائبل نہیں, مذہب عیسائیت نہیں ریفرنس, بلکہ ریفرنس کیا تھا؟ فیکٹس اینڈ فگرز. یہ فیکٹ کا لفظ ہے, اپنا جوڑنا اس کی ڈیفینیشن کے ساتھ, کہ لا شوڈ بی بیسڈ آن فیکٹس. وہ فیکٹس اینڈ فگرز کیا تھیں؟ کہ شراب پینے کی وجہ سے لوگ نشے میں آ جاتے ہیں, اور اس سے اتنے ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں, اتنی جانیں ضائع ہو جاتی ہیں, اتنا مالی نقصان ہوتا ہے. ہاسپٹلز پر ایکسٹرا اتنا خرچہ آتا ہے, پولیس جو ہے اس کی انوالومنٹ اتنی زیادہ ہو جاتی ہے. لہذا پبلک فنڈز پر اس کا اثر پڑتا ہے. ٹیکسز کہاں سے آتے ہیں؟ عوامی کے ٹیکسز ہوتے ہیں, عوامی سے وصول کیے جاتے ہیں, اور وہ ٹیکسز جو ہے بجائے ویلفیئر پر کاموں پر استعمال ہونے کے, لوگوں کی فلاح و بہبود پر استعمال ہونے کے, وہ شراب کو مینج کرتے ہوئے نکل جاتے ہیں, ضائع ہو جاتے ہیں. لہذا شراب پر پابندی لگا دی گئی. یہ علیحدہ بات ہے کہ دنیا کی مہذب ترین قوم, سو کالڈ مہذب ترین, موسٹ سویلائزڈ, موسٹ لٹریٹ,
वो इस कानून पर अमल नहीं कर सकी। जबकि इसके मुकाबले में दुनिया की सबसे ज्यादा अनपढ़ कौम, सबसे ज्यादा उजड़ कौम, कौम लुत्ता, जब उन्हें अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह का हुक्म पहुंचाया तो जिसमें फलक ने क्या क्या देखा, वो कौम जो कोई आला मशीनरी से कशीद की हुई नहीं, देसी शराब बनाकर पीती थी, जिसका नशा भी बहुत ज्यादा होता है, एकदम उसने छोड़ दिया। शराब के बरसों से आदि, उन्हें मुड़कर शराब की तरफ फिर नहीं देखा। जिसने एक घूंट अपने अंदर गुजारा था हलक से, उसने गले में अपनी डरदा कह कर दी। और एक शख्स के वो ताजिर था शराब का, एक बड़ी लौट लेकर मदीना मुनव्वरा आ रहा था, शहर से बाहर ही उसे इत्तला मिल गई कि शराब तो बैन हो गई है, हराम कर दी गई है। तो अपना असल घर वहां छोड़कर बाहर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। अल्लाह के रसूल, मेरा तो ये बिजनेस है, मेरे लिए क्या हुआ? आपने फरमाया सब जाया कर दो। यहां ताजर बरादरी से मुतालिक लोग भी बैठे होंगे, उन्हें मालूम है कि असल जर को जाया करना उसके क्या मानी होते हैं। लेकिन सलाम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों को, उस शख्स ने अपना असल जर जाया कर दिया। घरों में शराब के मटके भरे पड़े थे, वो तोड़ दिए गए, यहां तक कि कई रोज तक मदीना मुनव्वरा की गलियों से शराब की बदबू आती रही। तो ये मानिए हैं कि लॉज शुड बी बेस्ड ऑन फैक्ट्स एंड साइंस एक्सेट्रा। अब आइए अगले हिस्से की तरफ, एजुकेशन। मैं बता चुका हूं कि एजुकेशन शुड बी बेस्ड ऑन फैक्ट्स एंड साइंस। इसके माने क्या होते हैं? यानी वो जो सेग्रीगेटेड एजुकेशन है, मस्जिद में, चर्च में, मंदिर में, सिनेगॉग में क्या पढ़ाया जाता है वो नहीं, स्कूल सिस्टम में क्या पढ़ाया जाता है वो फैक्ट्स और साइंस पर बेस्ड होना चाहिए। अच्छा, अब स्कूल सिस्टम अगर फैक्ट्स एंड साइंस पर बेस्ड करेगा तो इसका मतलब क्या हुआ कि स्कूल सिस्टम में पढ़ाई जाने वाली तालीम में अल्लाह का नाम नहीं आ सकता। अगर अल्लाह का नाम नहीं तो फिर आखिरत भी नहीं, रिसालत भी नहीं, फरिश्ते भी नहीं, सब कुछ खत्म हो गया। फिर मैं ये कि मजहब आमतौर पर तर्जमा किया जाता है अंग्रेजी के थर्ड लफ्ज रिलीजन का। अब अंग्रेजी का लफ्ज रिलीजन है तो इसको भी ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी में देखा मैंने कि इसके असल मानी क्या है। तो दो मुख्तलिफ एडिशन थे मेरे पास, एक सन 1960 का एडिशन था मेरे पास, एक सन 1995 का एडिशन था मेरे पास। मैंने दोनों एडिशन से इसको देखा कि मजहब के मानी क्या है। मेरे ख्याल में आप लोग करीब करीब आ जाए तो इंशाल्लाह मेरी आवाज आप तक पहुंच जाएगी। तो सन 1960 के एडिशन में मैंने देखा तो वहां मजहब की तारीफ यह थी, बिलीव इन द एग्जिस्टेंस ऑफ अ सुपर नेचुरल रूलिंग पावर। एक लफ्ज को नोट कीजिए, जो लोग नोट कर रहे हैं वो नोट करें, बिलीव इन द एग्जिस्टेंस ऑफ अ सुपर नेचुरल रूलिंग पावर कॉमा क्रिएटर ऑफ द यूनिवर्स कॉमा who has given man a spiritual nature which continues to exist after death of the body।
उर्दू में तर्जमा कर लो करते उर्दू का तर्जमा अंग्रेजी से ज्यादा मुश्किल हो जाता है। एक ऐसी माफ़ूर फितरत हस्ती को मानना कि जो इस कायनात की बनाने वाली और इसको चलाने वाली है और उसने इंसान को एक ऐसा रूहानी वजूद बख्शा है कि जो उसकी मौत के बाद भी जिंदा रहता है। अब सरसरी तौर पर आप देखेंगे तो यह मालूम होता है कि बिल्कुल इस्लाम की तारीफ है, लेकिन इसको जरा गौर से देखें तो मालूम होता है कि नहीं। बजाय मालूम होता है कि रिलीजन की इस तारीफ में अल्लाह ताला के वजूद को माना गया है, अल्लाह ताला के वजूद को तस्लीम किया गया है, लेकिन गौर से देखेंगे तो मालूम होगा कि अल्लाह के वजूद का इनकार किया गया है। कैसे? बिलीव इन द एग्जिस्टेंस ऑफ अ सुपर नेचुरल, यानी अब वो जो फैक्ट्स की तारीफ साइंस में की जाती है उसके मुताबिक सुपर नेचुरल के तो कोई वजूद ही नहीं है। रूलिंग पार कहा है, रूलिंग पर्सन नहीं कहा। अल्लाह ताला ताकत नहीं है, अल्लाह ताकतवर है। फर्क समझिए जरा बहुत तवज्जो से कि अल्लाह खुद ताकत नहीं है, अल्लाह ताला एक जिंदा जावेद हस्ती है जिसके हाथ में सारी ताकत है। हम जिस अल्लाह को मानते हैं वो ताकत नहीं, वो एक ताकतवर जिंदा जावेद हस्ती है। तंजीम इस्लामी के जो शराइत शमूलियत हैं उनमें तंजीम के ऑफिशियल अकायद लिखे हुए हैं, उसमें जो पहला जुमला है अल्लाह ताला के बारे में, अल्लाह वो जिंदा जावेद हस्ती है जो हमेशा से है, वो हमेशा है, वो ताकत नहीं, वो ताकतवर हस्ती है। तो बिलीव इन द एग्जिस्टेंस ऑफ अ सुपर नेचुरल रूलिंग पावर, और ये बड़ी चालाकी और होशियारी के साथ कुदरत ने ये कर दिया। अंग्रेजी में नेचर, उसको बेवकूफ बनाने के लिए दीनदार लोगों को उसको कैपिटल एन के साथ लिख दिया, ये अल्लाह नहीं है। अल्लाह अंधी बहरी ताकत नहीं, अल्लाह एक ताकतवर जिंदा जावेद हस्ती है। तो 1760 में के एडिशन में तारीफ से रिलेटेड की बिलीव इन द एग्जिस्टेंस ऑफ अ सुपर नेचुरल रूलिंग पावर कॉमा क्रिएटर ऑफ द यूनिवर्स कॉमा हू हैज गिवन मैन अ स्पिरिचुअल नेचर विच कंटिन्यूज टू एग्जिस्ट आफ्टर द डेथ ऑफ द बॉडी। और फिर सेमीकोलन डालकर लिखा था रूलिंग पैशन ऑफ वंस लाइफ, मतलब किसी शख्स की जिंदगी का वो जज्बा है जो उस पर पूरी तरह हावी होता है। रूलिंग पैशन कहते हैं जज्बात को, जज्बे को, और रूलिंग रूल करने वाला यानी पूरी तरह हावी, किसी भी शख्स पर, किसी भी इंसान पर पूरी तरह हावी जज्बा जो है वो उसका रंजन है। लेकिन 1995 वाले एडिशन में मैंने देखा तो पहली तारीख तो उड़ा दी गई उसमें से, यानी अगर पढ़ने वाले को गलती से भी शक पड़ जाए कि मजहब का लाजमी हिस्सा है खुदा को मानना, तो ये कांटा भी बीच में से निकाल दिया। और जो दूसरी तारीख थी सेमीकॉलन के बाद रूलिंग पैशन ऑफ वंस लाइफ, उसको भी अमेंड कर दिया गया। अब तारीख क्या देखी मैंने 1995 के एडिशन में रिलीजन की, कंट्रोलिंग इन्फ्लुएंस ऑफ एन इंडिविजुअल। पैशन जज्बा अंदर से उभरता है और कंट्रोल बाहर से होता है, यानी मालूम हुआ कि अब सेक्युलरिज्म की जो मॉडर्न तारीफ है इसमें मजहब के वजूद ही का इनकार कर दिया गया कि ये मजहब जो है इसका ताल्लुक इंसान के जाती बिलीफ के साथ है, यानी ये अंदर से उभरने वाली कोई शय नहीं है,
ये तो बाएं से ठोसी जाने वाली शय है। तो ये ख्यालत इसका भी आप उदाहरण देख सकते हैं। इस्लाम क्या है? इस्लाम बिलीफ का नाम है। बिलीफ किस चीज पर, यह भी हम पर बहुत वाजिब होना चाहिए। बदकिस्मती से अब हमें यह भी मालूम नहीं रहा कि इस्लाम मुसलमान कहते कैसे हैं। हालांकि हमारी बुनियाद पुरानी जो अकायद की किताबें हैं उनमें बहुत वाजे तौर पर लिखा हुआ है अल ईमान तस्दीक को बिमा जा बे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ईमान नाम है हर उस बात को मान लेने का जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए। यानी मुराद क्या हुआ कि मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का पैगंबर मानकर यह तस्लीम करते हुए कि उनको अल्लाह ताला ने अपना नुमाइंदा बनाया है और उन पर वही भेजी जो नजर नहीं आती, उसकी बुनियाद पर उनकी लाई हुई हर बात को तस्लीम करने का नाम ईमान है। तो अल्लाह ताला को मानना, अल्लाह के पैगंबर को मानना और उसकी लाई हुई हर बात को तस्लीम करना, यह इस्लाम है। इसका ताल्लुक गैब के साथ है। अब तीसरा लफ्ज जिसको हम देखेंगे, यानी इस्लाम को हमने देखा तो उसके मानी है सबमिट करना। इस्लाम एक दीन है, हम आमतौर पर दीन इस्लाम कहते हैं लेकिन कभी कभी हम मजहब इस्लाम भी कह देते हैं। अब मजहब के लफ्जों में देख लें कि इसके मानी क्या है, ये कहां से आया। मजहब के लफ्जी मानी है वो रास्ता जिस पर चला जाता है, जहां पर यादव के मानी जाना चलना, मजहब चलने का रास्ता। ये लफ्ज कुरान मजीद में इस्तेमाल नहीं हुआ, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमुदार में भी नहीं मिलता, लेकिन हमारे इस्लामिक लिटरेचर के अंदर यह लफ्ज का सबसे इस्तेमाल हुआ है। लेकिन इस्तेमाल हुआ है हमारे मुख्तलिफ फिक्रों के लिए, हमारे मुख्तलिफ मसाले के लिए। मजहब हनफी, मजहब शाफी, मजहब मालिक की पुरानी किताबों में आपको ऐसा लिखा हूं मेरे। लेकिन जब हम फिक्रों को देखते हैं तो उन फिक्रों के अंदर पूरा पूरा इस्लाम लेने में आता हुआ नजर आता है। उसमें नमाज रोजा हज ज़कात भी होगा और कहीं कहीं अकायद की बहस भी होगी फिक्रों के अंदर। ईमान की तारीफ, मुसलमान की तारीफ, यह आपको फिक्रों के अंदर मिल जाएगी। और उसके अलावा आपको वहां पर सामाजिक मामला के जरिए पैसे आते हुए मिलेंगे, निकाह और तलाक के मसाइल के जरिए पैसे आते हुए मिलेंगे, तिजारत में क्या जायज है क्या जायज नहीं है, कौन सा मामला जायज है कौन सा मामला जायज नहीं है, ये भी पैसे आता हुआ मिलेगा। और यहां तक कि आपको रियासत और सियासत के मसाइल भी और जिहाद और कताल के मसाइल भी इन शुकों के अंदर जेरे पैसे आते हुए नजर आएंगे। लेकिन हमारे यहां बाहर जो तहरीकी लोग हैं उन्होंने बात को समझाने के लिए यह बात कही है कि इस्लाम जो है यह मजहब नहीं, ये दीन है। और मजहब का ताल्लुक जो है वो सिर्फ इंसान के अकायद, उसकी रसूमात और इबादात के साथ होता है। ये असल में अंग्रेजी लफ्ज रिलीजन का तर्जमा जब आप करते हैं, यानी सेक्युलरिज्म में रिलीजन समझा जाता है तीन चीजों का मजमुआ,
अकायद, रसूमात, इबादत। मुराद से क्या है? नहीं, अकायद कोई शख्स क्या मानता है, जैसे अल्लाह को मानना, फिर अल्लाह को वहदा व ला शरीक मानना कि कुछ और खुदाओं को भी मानना, आखिरत को मानना या ना मानना, या आखिरत का क्या तसव्वुर रखना, फिर जो मजहबी लीडर्स हैं उनकी क्या हैसियत है, वो सिर्फ आला इंसान ही है या वो अल्लाह के नुमाइंदे हैं। यानी ये है अकायद। या हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो ईसाइयों के मजहबी लीडर हैं, हमारे नजदीक वो अल्लाह के पैगंबर हैं, जो अल्लाह ताला के कलमा कुल से पैदा हुए, उनका बाप कोई नहीं। जबकि ईसाइयों का अकीदा उनके बारे में क्या है कि वो माज़ल्लाह अल्लाह के बेटे हैं। इन्हें कहते हैं अकायद। फिर रसूमात, रसूमात से मुराद ये होती है कि जिंदगी के वो मामलात के जिनमें से हर इंसान को गुजरना होता है, और उन मौके पर क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, ये होती है रसूमात। मसलन पैदाइश हर घराने में होती है, तो पैदाइश पर क्या क्या सेलिब्रेशन हैं? जैसे हमारे यहां पैदाइश है तो उसके बाद आजान है बच्चे के कान में, फिर खतना है, अकीका है, ये क्या है कि हमारी पैदाइश की रसूमात। फिर हर माशरे में शादी का बंधन किसी ना किसी तरीके से बांधा जाता है, एक नया खानदान वजूद में आता है, हमारे यहां उसके लिए क्या है, निकाह है, और निकाह की सेलिब्रेशन गनीमत है। फिर इंसान सब जो इधर से आ रहे हैं उधर से जा भी रहे हैं, तो कोई मर जाए तो उसकी लाश को कैसे ठिकाने लगाया जाता है और उस पर क्या कुछ किया जाता है इस मौका पर, ये क्या है कि फौजदगी के रसूमात हैं। तो हर मजहब में, हर मुआशरे में इन तीन मौके को सेलिब्रेट करने का कोई ना कोई तरीका है, ये कहते हैं रसूमात। और इबादत, जहां भी मजहब आएगा तो उसमें किसी बड़ी हस्ती को मानना और उसकी परस्तिश करना, ये दुनिया का माना हुआ एक तरीके कार है, इसे कहते हैं इबादत। तो अंग्रेज जबान का लफ्ज रिलीजन जो है वो एक तो दानिश मैंने आपको उसको बता दी, लेकिन यूजेज तो क्या है उसकी, यानी अकायद, रसूमात और इबादत पर मबनी जो रिलीजन होता है, इसी का तर्जमा मजहब कर दिया जाता है उर्दू जबान में। लेकिन हमारे दीनी लिटरेचर में जो मजहब है वो तमाम चीजों को अपने अंदर लेता है, उसमें अकायद, इबादत, रसूमात, मामलात और निकाह व तलाक, फिर उससे बढ़कर रियासत के मामलात, फिर जिहाद व क़ताल के मसाइल, वो तमाम के तमाम ज़ेरे बहस आते हैं। तो वो हमारे मज़ाहिब हैं। अब आइए, आम तौर पर सेकुलरिज्म की जो तारीफ की जाती है मैं उसकी तरफ आता हूं, जिससे धोखा होता है कि इस्लाम में सेकुलरिज्म की गुंजाइश है या सेकुलरिज्म से इस्लाम को कोई खतरा नहीं। और आप सबसे अक्सर रात को सेकुलरिज्म की वही तारीफ मालूम होगी कि व्हाट इज सेकुलरिज्म, सेकुलरिज्म मींस टू सेपरेट द चर्च एंड द स्टेट। मजहबी मामलात को और दुनियावी मामलात को अलहदा अलहदा कर देना, कि मजहब में तो हर शख्स अपने मजहब की पैरवी करे, उसमें हम दखल नहीं देंगे। सेक्युलर वर्ल्ड के दावेदार है इस चीज का, या सेक्युलर स्टेट इस चीज के दावेदार होती है कि रिलीजन जो है ये प्राइवेट अफेयर ऑफ एन इंडिविजुअल है, और इसी को आज के दानिशवर अलावा कायद आजम की एक तकरीर के हवाले से उछालते हैं कि पहली कानून साज असेंबली में कायद आजम ने जो खिताब किया था उसमें उन्होंने फरमाया था, नाउ ए हिंदू विल सीज टू बी ए हिंदू एंड ए मुस्लिम विल सीज टू बी ए मुस्लिम, ही विल बी बट अ पाकिस्तानी नॉट इन द रिलीजियस सेंस बट इन द पोलिटिकल सेंस, एज रिलीजन इज द इंडिविजुअल अफेयर ऑफ एन इंडिविजुअल। क्या ना कोई हिंदू रहेगा ना कोई मुसलमान रहेगा, बल्कि सब पाकिस्तानी होंगे, सियासी मानों में, मजहबी मानों में नहीं,
इसलिए कि मजहब किसी शख्स का प्राइवेट मामला है। यानी हिंदू को आजादी होगी कि वो अपने मंदिर में जाकर या अपने घर में जैसे जाए राम राम करते पूजा कर रहे अपने खुदाओं की, और मुसलमान को आजादी होगी कि वो मंदिर में जाकर या अपने घर में जैसे जाए अपने रब को पूज ले। लेकिन सियासी मामला वो पाकिस्तानी की हैसियत से तय होंगे। एक खास बात उन्होंने कही, अगरचे इसके साथ साथ उनकी बीसियों बता रही है और जो साथ दिलचस्पी रखते हो वो निदाय खिलाफत पढ़ा करें, उसमें कायदादों के अखबार जो हैं वो वक्तन फवक्तन जो है वो दिए जाते हैं कि फला तकरीर उन्होंने कहा कि हमारा आईन कुरान होगा, हमारा आईन 1400 साल पहले से तय है, हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले और उनके पैरोकार हैं। वादे बाद में कहा। लेकिन ये जो विंडो ड्रेसिंग है सेक्युलरिज्म की, मैं इसे विंडो ड्रेसिंग करा करता हूं, यानी असल तारीफ जो सेक्युलरिज्म की वो है टू रिड्यूस द रोल ऑफ रिलीजन एंड मोरालिटी इन एजुकेशन और बिलीव दैट लॉज एंड एजुकेशन शुड बी बेस्ड ऑन फैक्ट्स एंड साइंस एक्सेट्रा रादर देन रिलीजन। असल तो वो है। लेकिन विंडो ड्रेसिंग क्या है? सेपरेशन ऑफ चर्च एंड स्टेट, मेरी मजहबी मामला अलहदा रहे और सियासी मामला अलहदा रहे, ये विंडो ड्रेसिंग है। वरना असल में वो दरमियान में बीती चली गई तो बीच में तो बात रह गई, वो जो बताना मैं कि एजुकेशन की क्या मानी है, टू सेकुलराइज द एजुकेशन। एजुकेशन को सेकुलराइज जब आप कर देंगे कि निजामे तालीम में स्कूल सिस्टम में से अल्लाह का नाम रसूल का नाम वही का जिक्र खर्च दिया जाए। जनरल फरूक के दौर में निसाबी किताबों के अंदर आयात शामिल की गई थी, फिजिक्स की किताब में भी कुछ आयात शुरू में लिख दी जाती थी अल्लाह ताला की कुदरतों के बारे में, बायोलॉजी किताब की किताब के शुरू में भी कुछ आयात लिख दी जाती थी अल्लाह के बारे में, और अब जो नई किताबें जो है वो शाया होकर आई हैं उनमें से वो आयात वगैरह सब निकाल दी गई। उसमें अल्लाह मेंशन कर दिया जाता था, अब उसको निकाल कर दोबारा नेचर जो है वो शामिल किया जा रहा है। ये सेकुलराइजेशन है निसाब की। अब कहने को सेकुलरिज्म का दावा करता है कि हमें कोई सरोकार नहीं इससे कि कोई अल्लाह को मानता है या नहीं मानता, ये प्राइवेट अफेयर ऑफ एन इंडिविजुअल है, स्टेट को इससे कोई कंसर्न नहीं। हमें कोई कंसर्न नहीं है कि कोई एक खुदा को मानता है या 10 को मानता है या 1000 खुदाओं को मानता है, ये हमारा कंसर्न नहीं। लेकिन जब निसाब तालीम जो है वो सेकुलराइज कर दिया जाएगा और उसमें से वो बेस करेगा फैक्ट्स एंड साइंस पर, और एक बच्चे के दिल में यह बात बिठा दी जाएगी कि वो चीज जो आंखों से नजर ना आए, कानों से सुनाई ना दे, जबान से चखी ना जा सके, नाक से सूंघी ना जा सके, हाथ से छुई ना जा सके, उसका कोई हकीकी वजूद नहीं, तो मुझे बताइए वो बच्चा जो वाकईतन उस निजामे तालीम को समझकर पढ़ेगा क्या मानी इसके, उसे वाकई वो बातें समझ में आ जाएंगी तो क्या वो अल्लाह को मानेगा कभी? यानी कहने को आजादी है कि हम इसमें दखल ही नहीं देते कि अल्लाह को मानता है कि नहीं मानता, लेकिन दखल नहीं देते, लेकिन हम किसी को मानने भी नहीं देते कि वो अल्लाह को माने, इसलिए कि जब उसके दिल में ये बात बैठ गई, उसकी बात समझ में ये आ गई कि वो चीज हकीकी वजूद नहीं रखती कि जो हवा से खमसा की गिरफ्त में ना आ सके या हवा से खमसा से वेरीफाई ना हो सके या हमारी मैथमेटिकल कैलकुलेशंस भी उसको साबित ना कर सके उसका कोई हकीकी वजूद नहीं। यही वो बात थी जो अल्लामा इकबाल ने बड़े खूबसूरत अल्फाज में कही थी कि गला तो घोंट दिया अहले मदरसा ने तेरा, कहां से आए सदा और अकबर इलाहाबादी ने अपने मखसूस अंदाज में कही थी कि यूं कतल से लड़कों के वो बदनाम न होता, अफसोस के फिरौन को कॉलेज की न सूझी, एक कॉलेज खोल देता
उसमें सेकुलर तालीम बच्चों को देता, सवाल ही पैदा होता था कि हज़रत मूसा अलैहि सलाम को बनी इसराइल का कोई लड़का अल्लाह का रसूल मान जाता है। अल्लाह को मानना मुश्किल होता था, अल्लाह का रसूल मानना कैसे मान जाता। तो यूं कतल से लड़ोगे वो बदनाम ना होता, अफसोस के फिरौन को कॉलेज की नसीब। तो ये है वो सेकुलर निजाम तालीम। यानी कुछ 8-10 साल पहले आपको याद होगा कि मुल्क में बड़े हंगामे हुए और उस वक्त जो वजीर तालीम थी और ज़ुबैदा जलाल साहिबा, उनके खिलाफ हंगामे हुए। हालांकि उस बेचारी की क्या है इसके सेकुलर एजेंडा को वो प्रैक्टिस में ला रही थी, उस बराबर कर रही थी, बस अल्लाह का खैर सला। जब आपने सेकुलर सिस्टम को कबूल कर लिया तो फिर सेकुलर निजाम तालीम को भी कबूल कर लिया। ये क्या हुआ कि हमें निजाम तालीम तो सेकुलर, हमें निजाम ममलकत तो सेकुलर चाहिए, लेकिन निजाम तालीम जो है हमें इस्लामी चाहिए। ये क्या बात है, हिमाकत की बात। हां ये फैसला हमें करना है कि हमें इस्लाम चाहिए कि इस्लाम नहीं चाहिए। अगर इस्लाम चाहिए तो फिर हर जगह चाहिए, और नहीं चाहिए तो फिर हमें इस्लाम का लेबल भी अपने माथे से उतार फेंकना चाहिए। फिर ये मुसलमानी का ढोंग अपने क्यों रचाया हुआ है। अब आइए कुछ अमली जो मजाहिर हैं सेकुलरिज्म के, कि ये सेकुलरिज्म कैसे रूप अमल आता है और आ रहा है। अब जरा इसका मंजर देखिए। अल्लाह के वजूद के बारे में तो मैं आपको बता चुका कि अगर सेकुलर निजाम तालीम होगा तो उससे फारिग होने वाला नौजवान कभी अल्लाह को नहीं मान सकता। कोई हादसा था इधर से उधर से, कहीं से कोई इंजेक्शन उसे लग जाए तो अल्लाह को मानने लगे, वरना जो नौजवान वाकई एक जहीन नौजवान जो उस निजाम तालीम में से फारिग व तहसील होगा, उसकी जबान पर क्या सुनने को मिलेगा आपको। आई वॉज बोर्न विद नो रिलीजन, मैं बगैर मजहब के पैदा हुआ। कोई तंज करता है अहले दीन पर, अहले मजहब पर, रिलीजियस लोगों पर, और रिलीजन इज द ओपियम ऑफ द मासेस। ये तो आम अवाम नाज के लिए एक अफ्यून है, उन्हें सुनाने के लिए। वो दिलचस्प बात याद आई, नवाज शरीफ साहब का जो दूसरा टेन्योर था उनकी वजारत उज़्मा का, उसमें उन पर भूत सवार था कि पाकिस्तान को तरक्की पजीर नहीं, तरक्की याफ्ता मुल्क बना दिया जाए, मोटरवे बन रहा है और ये हो रहा है वो हो रहा है। तो सिंगापुर के जो साबिक वजीर आजम थे, जिन्होंने सिंगापुर को बहुत ज्यादा ऊंचा कर दिया दुनियावी एतबार से, उन्हें नवाज शरीफ साहब ने दावत दी। एक रावी ने मुझे बताई ये बात कि आप हमारे मुल्क में तशरीफ लाएं और जायजा लें कि हम कैसे पाकिस्तान को ऊंचा उठा सकते हैं दुनिया के ममालिक में। तो उन्हें 4-5 रोज यहां क्याम किया और फिर एंड पर उन्होंने नवाज शरीफ साहब से मुलाकात की। तो नवाज शरीफ साहब ने पूछा कि व्हाट यू सजेस्ट अस, तो उन्होंने बड़ी दिलचस्प बात कही उनका, मिस्टर शरीफ व्हाट कैन आई सजेस्ट यू, वेन योर पीपल बिलीव दैट द लाइफ स्टार्ट्स आफ्टर डेथ, मैं आपको क्या तजवीज दूं कि जबकि आपकी रियाया जो है वो ये समझती है कि असल जिंदगी मौत के बाद शुरू होती है। यानी दुनिया में तरक्की, दुनिया में उठना जो है वो तो मौकूफ है इस बात पर कि आप ये समझें कि यही जिंदगी कुल जिंदगी। अब नजरियात कैसे रूप अमल आते हैं और किस तरह सेक्युलरिज्म हमारे दिलों में, हमारे जहनों में आहिस्ता आहिस्ता सरायत करती है, जैसे लोहे को जंग लगता है आहिस्ता आहिस्ता खाया जाता है, लकड़ी को दीमक लगती है आहिस्ता आहिस्ता घुन खा जाता है उसको, ऐसे ही किसी के खून में वायरस दाखिल हो जाता है हेपेटाइटिस का, आहिस्ता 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 उसके जिगर को डैमेज कर देता है।
अब सेक्युलरिज्म कैसे स्ट्राइव करता है, और फिर ये भी मुशाहिदा आप जरूर कीजिए कि वो कैसे हमारे अंदर स्ट्राइव कर चुका है, और कैसे मुसलमानी के इस खौल में हम पूरे पूरे सेक्युलर हो चुके हैं। आज से 15 साल पहले का टीवी याद कीजिए, एक ही होता था पाकिस्तान टेलीविजन पीटीवी। रबीउल अव्वल के महीने में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का भरपूर बयान था। आपके गजवात भी देर बहस आते थे, आपके पैदाइश भी देर बहस आती थी, वही का आना भी देर बहस आता था, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दो तशद्दुद हुए वो भी देर बहस आते थे, फतह मक्का भी देर बहस आती थी, गजवा हुनैन भी देर बहस आता था, गजवा तबूक का भी जिक्र होता था, जंगे बदर का भी जिक्र होता था। अब पिछले 10 साल से बिलखसूस 10-15 लगा लीजिए मिलाकर एक तब्दीली आई। वो तब्दीली क्या आई कि अब जैसे बाकी मामलात पर सिर्फ बहसें होती हैं, टॉक शोज होते हैं, अब सीरतुल नबी पर भी टॉक्स होती हैं, सीरतुल नबी का बयान नहीं होता। एक एंकर पर्सन जो है वो बैठ जाता है, 3 मेहमानों को बुलाता है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के बयान के लिए, लेकिन वो उन्हें इजाजत नहीं देता कि आप जो चाहें सीरतुल नबी बयान करें, उनके मुंह में बात डालता है, पहले मुकर्रर का तारुफ करवाता है और फिर उनसे गुजारिश करता है कि आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत के बारे में कुछ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत के बारे में कहने को बहुत कुछ है। अभी वो बयान कर रहा होता है तो उन्हें रास्ते में रोक देता है, जब कोई ज्यादा सच्ची बात करने लगे फिर खुसूस तो रोक देता है, फिर दूसरे मेहमान मुकर्रर की तरफ मुतवज्जे होता है, कुछ उनकी तारीफ करता है, कुछ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ करता है कि जी क्या कहने अल्लाह के रसूल कि अमानत आपका दुश्मन भी आपके साथ आपके पास ही रखवाता, आप जरा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दयानत के बारे में आपकी अमानतदारी के बारे में कुछ इरशाद फरमाएं। अब वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दयानतदारी और अमानतदारी के बारे में बयान फरमाते हैं और बहुत कुछ है कहने को, अब उन्हें भी दरमियान में रोक देता है, सलाम उस पर के जिसने गालियां सुनकर दुआएं दी, वाह वाह क्या कहने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि वो बुढ़िया थी जो आप पर कूड़ा फेंका करती थी, आप उसकी भी दिमागदारी के लिए तशरीफ ले गए थे, आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आला अखलाक के बारे में कुछ इरशाद फरमाएंगे, अब वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक के बारे में इरशाद फरमाएंगे। आधे घंटे का प्रोग्राम खत्म हो जाएगा, देखने वाले भी बहुत महजूज होंगे, बाबा बड़ा इंफॉर्मेशन प्रोग्राम था, बड़ी मालूम बात मिली है, बयान करने वाले भी महसूस होंगे, महसूस करेंगे कि हाँ वाकई हमने जन्नत बना ली है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दयानत का, आपकी सदाकत का, आपके हुस्ने अखलाक का तज़किरा किया है। बिलाशुबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक का बयान, आपके किरदार का जिक्र तो शायद आखिरत है, लेकिन आपको पता ही नहीं चला क्या हो गया, मालूम हुआ तो क्या हुआ, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का जिक्र नहीं हुआ। हालांकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की असल हैसियत क्या है, रसूलुल्लाह, हम नारे इस्लाम में क्या कहकर दाखिल हुए थे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या मानकर दाखिल हुए थे, क्या हमें से ये कलमा किसी ने पढ़ा था, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुन अमीनुन। हालांकि इसमें शक नहीं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतहाई अमानतदार दयानतदार शख्स थे, इसमें क्या शुबा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर सच्चा और कोई नहीं है, लेकिन इसके बावजूद हमने हमें से किसी ने यह कलमा नहीं पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुन सादिकुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कलमा क्या पढ़ा है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये देखिए कैसे गैर महसूस तरीके से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत, आपकी शराफत, आपकी दयानत, उसको हाईलाइट किया जा रहा है और रिसालत को गोल किया जा रहा है, उसको सीन से गायब किया जा रहा है, उस
उसको पसे पुश डाला जा रहा है, हालांकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की असल हसीयत है ही। इसके बरस तर्जे में आप देखेंगे सहाबा किराम का, यानी असादिक और अनामीन आपको कुछ नहीं कहा था। मक्के के मुशरिकों ने, मक्के के कुरैश ने, लेकिन जिसने भी आपको अल्लाह का रसूल माना उसने आपको फिर क्या कहा, उसने एक ही नाम से आपको पुकारा, एक ही लकब से आपको याद किया, और वो क्या है, रसूलुल्लाह या नबीजुल्लाह। यहां तक है आपके चचाओं हजरत हमजा और हजरत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा ने ईमान लाने के बाद ना कभी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मोहम्मद कहकर बुलाया, ना भतीजा कहकर बुलाया, एक ही नाम से बुलाया, या नबी अल्लाह या रसूल अल्लाह। हुजूर की अज़वाज, आपको मालूम है कि मियां बीवी का रिश्ता एक बड़ा खास रिश्ता है, इसके अपने कुछ तकाजे होते हैं, इसके अपने कुछ नजाकतें होती हैं, इसके अपने कुछ हुजूर होते हैं, लेकिन आप किसी सीरत की किताब में या किसी हदीस की किताब में नहीं पढ़ सकते कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजवाज में से आपकी किसी ज़ौजाए मुहतरमा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेरे सरकार कहकर बुलाया हो, मेरे शोहर कहकर बुलाया हो, या जिक्र ही किया हो। एक ही जिक्र है, अनायशा रज़ियल्लाहु अन्हा क़ालत क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से मरवी है, फरमाती हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाया, उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा क़ालत समीअ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उम्मे सलमा से रिवायत है रज़ियल्लाहु तआला अन्हा कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह फरमाते हुए सुना, और कोई लकब नहीं, कोई नाम नहीं, एक ही नाम। और कुरान मजीद ने किस खूबसूरती से इसे हाईलाइट किया है, वालमू अन्ना फीकुम रसूल अल्लाह, याद रखो तुम में अल्लाह के रसूल है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और यही वो मुनफरिद हैसियत है। और कैसे कैसे तरीकों से ये हैसियत गायब हुई है, तो मॉडर्न अंदाज है ना कि हुजूर की सदाकत का जिक्र किया जाए, अमानत का जिक्र किया जाए, अखलाक का जिक्र किया जाए, ताकि कौम के अंदर भी उसका कुछ असर हो। लेकिन जरा पीछे चले जाइए, हमारे यहां दो बड़े फिरके बन गए, हमारे यहां बरेली मकबरा फिक्र, उनकी सारी तकारीर, उनकी सारी मजालिस वो इसी पर फोकस हो गई कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूर थे, और हमारे अलजीज हजरा उनकी बात ही मुकम्मल नहीं होती जब तक वो ये ना बता लें कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशर थे। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का जिक्र ना इसने किया ना उसने किया, इन्ना लिल्लाहि वा इन्ना इलैहि राजिऊन। फिर इसी का एक असर निकला, इन दोनों के असरात हुए ना। हां आप क्लास रूम में साबित भी कर लें कि जैसे कुरान मजीद में है कि इंसान की दो शख्सियतें हैं, एक उसका रूहानी वजूद है, एक उसका जिस्मानी वजूद है, जिस्मानी वजूद हैवानी वजूद है, और अगर कोई शख्स है अपनी ख्वाहिशात हैवानी को अपने ऊपर गालिब करे तो कुरान मजीद कहता है ये चौपायों की तरह है, बल्कि उनसे भी बदतर है। कोई साबित कर दे कि हां अगर कोई अपने रूहानी और नूरानी वजूद के अपने ऊपर गालिब कर ले कि वो नूर है कि नहीं है, साबित हो गया। लेकिन कुरान मजीद ने इस दूसरे का जिक्र नहीं किया, किस एहतियात से नहीं किया, उसका वही नतीजा निकला जो निकलना था कि शिर्क की आमेजन जो है वो हो गई। और दूसरी तरफ क्या हुआ, यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह के रसूल की बजाय एक बशर प्रमोट करने का नतीजा क्या निकला, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अदब एहतराम से निकल गया। मैं इसकी सादा मिसाल आपको देता हूं, देखिए बाप भी इंसान होता है, बेटा भी इंसान होता है, इसमें किसी को शक है कोई? लेकिन अगर बेटे को बार बार यह बताया जाए कोई पुत्र तेरा प्यो भी इंसान ही है, तो लोग इज्जत डालो,
जिस बेटे को बार बार ये याद दहाने कराई जाए कि तुम्हारा बाप भी तुम्हारे जैसा इंसान है, तो बेटा कोई बाप की इज्जत करेगा? हां, आप ये बात बताएंगे कि नहीं नहीं पुत्र पौत्र प्यो है वो वालद तेरा। अब इसका मतलब क्या निकलेगा? अब अदब एहतराम करेगा अपने वालिद को। और ये जो हमारे मुल्क में तमाशे हो रहे हैं, पूरी दुनिया में जो तमाशे हो रहे हैं, मुख्तलिफ तरीकों से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन हो रही है और मुसलमान उसे बर्दाश्त कर रहे हैं। ये कैसे बर्दाश्त कर रहे हैं? आज से 50 साल पहले मुसलमान की, किसी मुसलमान के लिए मुमकिन नहीं था कि वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन बर्दाश्त करे। लेकिन आज जो दानिश्वरी आई है हमारे मुल्क में, बल्कि पूरी दुनिया में, उस दानिश्वरी के चक्कर में अब ये चीज सवालिया निशान बन गई है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन पर सजाए मौत होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? क्यों? इसलिए कि इंसान ही है ना। हां ठीक है, बड़े वाला इंसान थे तो इंसान ही ना। जब जिक्र दूसरा होगा कि वो अल्लाह के रसूल थे, वाला नो नबी तुम रसूल अल्लाह, तो उसी का नतीजा निकलेगा सूरह हुजरात की ये आयत है और सूरह हुजरात की वो आयत है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तरफ़ऊ अस्वातकुम फ़ौक़ सौति नबी। मुसलमानों, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज पर अपनी आवाजों को बुलंद न किया करो। वला तजारू लहू बिल्कौल कजाहरी बादकुम लिबाद, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इस तरह शाउट ना किया करो जैसे तुम आपस में दूसरे पर शाउट करते रहते, ऊंची आवाज से बोलते रहते, अंतहबत अमालुकुम, कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारे तमाम अमाल गायब हो जाएं, सिफर से दर्द खाकर सिफर हो जाएं, वो आप तुम लाता शुरू और तुम्हें उसका कोई अंदाजा ही ना हो। तुम उसे लाइटली लो, कोई नहीं, एक इंसान ही है ना। जब आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिर्फ एक इंसान समझेंगे, उसका लाजमी नतीजा यह निकलेगा कि थोड़ी सी इज्जत होगी उनकी, थोड़ी सी इज्जत, जैसे अफसर की इज्जत होती है, अपने से सीनियर की इज्जत होती है, जैसे बड़े भाइयों की इज्जत होती है। लेकिन जब आप उन्हें अल्लाह का रसूल समझेंगे, तो फिर अल्लाह का रसूल जैसा बाप भी नहीं होता। मैंने आपको वो बताया कि बाप और बेटा दोनों इंसान हैं, लेकिन दोनों में बहुत फर्क है। बाप बाप होता है, बेटा बेटा होता है। लेकिन जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल की हैसियत से हमारे जहनों में सामने आएंगे, तो फिर हमारा उनके साथ कोई कंपैरिजन रह नहीं। फिर इस सेकुलर सोच ने हमारे सोच का अंदाज बदल दिया। अहकाम की हैसियत क्या थी? अल्लाह का हुक्म, अल्लाह के रसूल का पहुंचाया हुआ हुक्म, अल्लाह के रसूल का हुक्म। अब हमारी सोच क्या है? हिकमत समझाओ। यानी वो मौलवी के जो हिकमत बयान ना करे, उसको हम आलिम भी समझने के लिए तैयार नहीं। हां, जो हिकमतें समझाए, हम समझते कि वो आलिम आदमी, पढ़ा लिखा आदमी है, स्कॉलर आदमी। और ऐसा भूत सवाल कर दिया कि मुझे कोई मौलवी साहब कहकर बुलाए तो मेरी तबीयत चाहती है कि मैं किसी ना किसी सफर में बैठे हुए, बस में बैठे हुए, वैगन में बैठे हुए, एक आध अंग्रेजी का लफ्ज बोल रही हूं ताकि पता चल जाए कि मैं मौलवी साहब नहीं हूं, मिस्टर साहब हूं। ये क्या है? ये सेकुलर सोच का नतीजा है। अल्लाह की तौफीक से दाढ़ी रख भी ली है तो अब वो मुझे इतनी सी आइडेंटिटी काफी महसूस नहीं होती कि मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मानने वाला, उनका पैरोकार। मैं बताना चाहता हूं कि मैंने सेकुलर इल्म भी हासिल किया हो। अगर मैं सेकुलर इल्म वाला हूं तो मेरी टौर मुझे महसूस होती है, और अगर मैं सिर्फ दीन का इल्म रखने वाला हूं तो महसूस होता है कि यार कोई की इज्जत है। वही वो सेकुलर जरासीम जो अंदर आए हुए हैं, उसका नतीजा आया। लॉजिक दलील बात समझ में आए तो मानेंगे, जबकि दीन की असल क्या है? अल्लाह और उसके रसूल का फरमान। एक बंदा एक मोमिन के लिए असल में वही काफी।
سورہ احزاب میں الفاظ ہیں کہ کسی مومن بندے کے لیے یا کسی مومن بندی کے لیے یہ مناسب نہیں ہے کہ اللہ اس کا رسول اس کو کوئی حکم کہیں کوئی حکم دے اور پھر اس کے پاس کوئی اختیار ہو کہ وہ کرے کہ نہ کرے کوئی اختیار نہیں ہمارا دین اپنی حفاظت کرتا ہے قرآن مجید میں جب آپ اس موضوع پر اس کو کھولتے ہیں تو بہت لطف آتا ہے جو مارکت العرا مسائل ہیں آج کے دور کے اس میں سود سود کی حرمت جو ہے فیصل آباد ہو گجراوالا ہو یہ جو کاروباری شہر ہیں یہاں تو سب سے بڑا کلمہ کفر کیا ہے سود کو حرام کہنا یعنی شہر کی مکھی کے چھتوں کی طرح جو ہے وہ آپ پر حملہ آور ہوگا جی سب کو ہمیں ہمیں بھی بنایا جو مرنے نے کرائے کا مکان کتنا جائز ہے کی فرق ہے سود دے وچ تے وہ کتنا جائز ہے ٹیکس نہ جائز معلوم ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ایسے سوالات پوچھے گئے سورہ بقرہ میں فرمایا گیا کہ یہ لوگ کہتے ہیں انما البیع مستور ربا کہ بزنس بھی تو سود سے مشابہ ہے اب قرآن مجید نے جواب دیکھی جواب کیا دیا یہ نہیں کہا کہ نہیں اس میں یہ فرق ہے اس میں یہ فرق ہے یہ ایسا ہے اور یہ ایسا ہے وہ منہ ہے اور یہ منہ ہے نہیں فما وحل اللہ البیع وحرم الربا جبکہ اللہ نے کاروبار کو جائز اور سود کو حرام کیا اور قربان جائیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس بات کو اور زیادہ نکھار دیا فرمایا الربا سبون جزء سود کے گناہ کے 70 حصے ہیں ایسرھا ان ینکح الرجل امہ ان میں سے بھی ہلکا ترین بھی یوں ہے کہ جیسے کوئی شخص اپنی ماں سے نکاح کرے اب ماں کا نکاح جو ہے ذرا ایک سمجھنا مشکل ہے وہ ہلکا آئیے یعنی اس سے اور 70 گنا نیچے آپ آئیے وہ کیا ہے مثال سے سمجھیے کہ ایک نوجوان اس کی والدین فوت ہو چکے اس کی ایک بہن ہے جوان اور وہ خود ہے وہ اپنے لیے بھی کوئی رشتہ ڈھونڈ رہا ہے اپنی بہن کے لیے بھی کوئی رشتہ ڈھونڈ رہا ہے دسیوں پرپوزلز آئیں کوئی اس کو پسند نہیں آئے کسی کو یہ پسند نہیں آئے اب شادی کے لیے کیا دیکھا جاتا ہے شادی کیوں کی جاتی ہے گھر بسانے کے لیے اولاد حاصل کرنے کے لیے اور دیکھا کیا جاتا ہے میچ دیکھا جاتا ہے ہم کو ہو کچھ تعارف ہو انڈرسٹینڈنگ ہو آج کے زمانے میں انڈرسٹینڈنگ کہا جاتا ہے کہ منڈے کوئی انڈرسٹینڈنگ ہو چنگا رہتا یہ نوجوان دسیوں پرپوزل آئیں بیسیوں آئیں کیا ایک لمحے کے لیے بھی یہ سوچتا ہے کہ کیوں نہ ہم دونوں آپس میں شادی کر لیں کیا اگر وہ دونوں آپس میں شادی کر لیں تو گھر نہیں بسے گا بسے گا کیا اولاد نہیں ہوگی ہوگی کیا وہ دونوں ہم کف نہیں ہیں بالکل ہم کف ہیں کیا ان کے درمیان انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے انڈرسٹینڈنگ ہے کیوں نہیں سوچتا یہ کیوں نہیں سوچتا اس لیے نہیں سوچتا کہ اللہ کے رسول نے اسے حرام کہہ دیا یہی ہے ورنہ اگر کوئی شخص لاجک میں چلا جائے کہ کیا فرق ہے بیوی اور بہن میں ایک جیسی نہیں میری بہن میری بہنوئی کے لیے حلال ہے کہ نہیں ہے میری ماں میرے باپ کے لیے حلال تھی کہ نہیں کوئی مماثلت میں چلا جائے کہ ایک ہی جیسی ہے بے شک ایک جیسی ہیں لیکن ایک حلال ہے ایک حرام ہے اور حلال اور حرام کا فیصلہ کون کرتا ہے اللہ کرتا ہے اللہ کا رسول کرتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم لیکن آج سیکولرزم کی جراثیم ہمارے اندر داخل ہونے کی وجہ سے ہمارے ذہنوں سے یہ بات جو ہے وہ نکل گئی ہے کہ اللہ اس کے رسول کے بعد بھی کوئی اتھارٹی ہے کہ یہ حلال ہے یہ حرام ہے ہم کہتے ہیں ہاں دلیل سے ثابت ہو
لاجک دو اس کے لیے، دلیل دو اس کے لیے، تب مانوں گا. یہ دلیل کا تقاضا جو ہے یہ بھی سیکولرزم کا ہے. تو اللہ اور اس کے رسول کے احکام، پھر یہ کہ بعض چیزیں جو ہیں سیکولر ورلڈ نے بالکل آؤٹ آف دی وے ان کو چڑھا دیا ہے. عدل و انصاف، سچائی، دیانتداری، قتل، یاد رکھیے گا کہ کوئی چیز اپنی جگہ پر نہ جائز ہے نہ ناجائز ہے، نہ بہتر ہے نہ بری ہے. ہاں رب العالمین مالک ہے ارض و سما، جس چیز کو صحیح کہہ دے وہ صحیح ہے، جس کو غلط کہہ دے وہ غلط ہے. ہمارے یہاں پولیس عام طور پر کرتی ہے کہ کسی ملزم کو پکڑنا ہو تو منشیات جو ہے اس کے تھیلے میں ڈال کر برامد کر لیتی ہے، گرفتار کر لیتی ہے. حضرت یوسف علیہ السلام ذکر پہلے بھی آیا، اپنے بھائی کو ڈیٹین کرنا چاہتے تھے، وہ خود تو کبھی ایسا نہ کرتے، لیکن جب رب العالمین نے انہیں حکم دے دیا ذالک کن نال یوسف، اللہ فرما رہا ہے کہ ہم نے یوسف کے لیے پلاننگ کی، تو کیونکہ حضرت یوسف علیہ السلام اللہ کے بندے تھے لہذا ان کی مجال نہیں تھی وہ کہتے کہ نہیں اللہ میاں یہ تو ٹھیک نہیں، میں تو یہ نہیں کرتا. اللہ کو اپنا رب مان لینا یہ ہے دین، اور جب اس کو اپنا رب مان لیا اب جو کام وہ کہے وہ کرنا ہے، خاص صحیح معلوم ہو یا غلط، اور جس سے منع کر دے تھا کتنا ہی اچھا معلوم ہو وہ نہیں ہے. اسی طرح کسی معصوم کا قتل کیسا ہے؟ برا ہے. اور اگر وہ معصوم آپ کا بیٹا بھی ہو تو اس سے زیادہ گھناؤنا عمل اور کوئی نہیں، لیکن اگر آپ کا رب آپ کو حکم دے دے تو اس سے اچھا عمل کوئی ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام سمجھ گئے نا آپ واقعے کو، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ان کے رب نے حکم دیا قتل ناحق کا، جان بوجھ کے لفظ استعمال کر رہا ہوں، یعنی ناحق دیا یہ انورٹڈ کوماز میں سمجھیے، اللہ کا حکم نہ ہوتا تو وہ کیا تھا؟ وہ قتل ناحق تھا. اللہ کا حکم آ گیا تب وہ کیا ہو گیا؟ قتل برحق ہو گیا. اس لیے کہ الحق جو ہے وہ اللہ کی ذات ہے. لیکن اب وہ کیا رہا ہے؟ پچھلے چند سالوں سے آپ نے شاید کبھی نوٹ کیا کہ نہیں کیا، عام جو خاص بڑے بڑے ایونٹس ہوتے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن ایک ایکشن جو ہے وہ مستقل ایک کونے میں لگائے رکھتا ہے، مثلا اگست کا مہینہ آئے گا تو سلام پاکستان لکھا ہوا ہوگا. اب پچھلے چند سالوں سے میں نوٹ کر رہا ہوں کہ عید الاضحیٰ کے موقع پر اسے عید ایثار کہا جاتا ہے. ایثار کسے کہتے ہیں؟ یہ دو لفظ ہیں ایثار اور قربانی. قربانی کے معنی اور قربانی نکلا ہے قرب سے، اور ایثار کے معنی ہے اپنے اوپر کسی دوسرے کو پریفرنس دینا. 28 بارے میں نا یو سرون اعلی انفسہم ولو کانوا بہم خصاصہ، اہل ایمان کی تعریف کی ہے کہ وہ اپنے اوپر اپنے بھائی کو ترجیح دیتے ہیں، یو سرون اعلی انفسہم ولو کانوا بہم خصاصہ، خواہ انہیں خود تنگی ہو. تو یہ ایثار ہے. تو ایثار کا رخ ہوتا ہے نوع انسانی کی طرف، اپنے اوپر دوسرے کو پریفرنس دینا، اور قربانی کا تعلق ہے اللہ کے ساتھ، اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے اپنے بیٹے کے گلے پر چھری لگائی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے. تو وہ کیا ہے؟ وہ عید قربان ہے یا عید ایثار ہے؟ آپ مجھے بتائیے. اور پھر اللہ تعالیٰ غارت کرے ہمارے دانشوروں کو، ایسی ڈٹائی کے ساتھ جھوٹ بولتے ہیں، ایسی ڈٹائی کے ساتھ جھوٹ بولتے ہیں کہ جو آ رہا ہوتا ہے عید الاضحیٰ کے موقع پر تقریر کرنے کے لیے، کہا ہوتا ہے کہ عید الاضحیٰ ہمیں انسانی ہمدردی کا سبق دیتی ہے. ان اللہ حضرت ابراہیم، عید الاضحیٰ ہے کیا؟
हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के अपने बेटे के गले पर छुरी चलाने की याद, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे के गले पर छुरी चला दी, इसमें कौन सी इंसानी हमदर्दी दिखाई हो जाए, बल्कि सही अल्फाज में इंसानियत पर इससे ज्यादा जुल्म मौजूद था। अपना मासूम बच्चा उसके गले पर उन्होंने छुरी चला दी। लेकिन ये बदमाश कह रहे होते हैं कि ईद उल अजहा हमें इंसानी हमदर्दी का सबक देती है। फिर वो जो इंग्लिश की बच्चे छुरा ने अलामा इकबाल ने इंग्लिश की जबान से कहलवाया है ना कि हो ना जाए आश्कारा शरे पैगंबर कहीं, ये उसका मंजर है। यानी मुबादा किसी मुसलमान के दिल में ये बात जब उसको समझ में आ जाए कि अपने रब को खुश करने के लिए सब कुछ किया जा सकता है। असल सबक तो वो है ना, लेकिन ऐसी बदमाशी, ऐसा झूठ, ऐसी ढिठाई कि ईद उल अजहा हमें इंसानी हमदर्दी का सबक देती है। और जो मैंने पहले अर्ज किया कि एक मौलवी को भी आप मौलवी कहलाने में शर्म आती है और दानिशवर कहलाने में उसको इज्जत महसूस होती है। लिहाजा आप अच्छे अच्छे जो मौलवी हैं दीनदार लोग वो भी आकर यही कह रहे होते हैं कि बाबा इंसानी हमदर्दी का सबक देती है। दीन असल में नाम है अल्लाह और उसके रसूल को मानने और उनके अहकाम पर अमल करने और उनके दवाई से बच जाने। लेकिन सेकुलर वर्ल्ड, सेकुलर तालीम, सेकुलर सेहत, सेकुलर सोच इस चीज से इंसानों को दूर करना चाहते हैं और इसके लिए बड़े बड़े तमाशे, बड़े बड़े तमाशे। वक्त नहीं है, आप थक गए होंगे और वक्त भी नहीं है, इसलिए कि हॉल जो है मखसूस वक्त खाली करना है, वरना कुछ और मिसालें भी मैं आपको देता। इस दुआ के साथ के अल्लाह ताला आपको ये मौजू समझा दे, आपके दिल में कहीं ये बात उतर जाए, फिर इंशाल्लाह आपको खुद अल्लाह ताला वो नसीहत अदा फरमा देगा कि आप टीवी में देख रहे होंगे तो आप समझेंगे कि यहां बदमाशी होगी, आपको तकरीर सुन रहे होंगे तो आप समझ जाएंगे कि यहां जो है वो डंडी मार दी गई, आप समझ जाएंगे कि यहां अल्लाह के रसूल को गाली दी गई। यानी बड़े बड़े गैर मासूम तरीकों से ये बातें हुई। छोटा था मैं, आप हजरात जो मेरी उम्र के हैं उन्हें याद होगा कि कुछ चीजों जो है हमारी रिवायत थी, और ये तो माजी करीब तक की बात है कि हिंदू माशरे में हम रहते थे, मुसलमान तकरीबात की निशानी क्या होती थी कि मुसलमानों की तकरीबात तिलावत कुरान हकीम और नाते रसूल मकबूल से शुरू होती थी। तिलावत कुरान मजीद यह साबित करने के लिए कि हम अल्लाह के बंदे हैं, अल्लाह का कलाम पढ़ रहे हैं, और नाते रसूल मकबूल होती थी यह साबित करने के लिए कि हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले हैं, उन्हें सलाम खराज अकीदत पेश करते हैं। अब एक तरफ तो यह हुआ कि उसमें नाज के अंदर शिरकिया चीजें शामिल करते गई, और कुछ लोगों ने यह महसूस किया कि नहीं, चूंकि इसमें शिर्क आ जाता है लिहाजा उन्होंने नाच को अवॉइड करना शुरू कर दिया, तलावत हुई और उसके बाद प्रोग्राम शुरू हो गया। लेकिन हमारे बाद हल्कों में शिद्दत के साथ जो है वो नाच पढ़ी जाती रही, उसमें शिरकिया जो है वो कलेमात भी शामिल होते रहे। लेकिन जरूर नजर मुशर्रफ के दौर से एक तब्दीली आपने पहले महसूस की या नहीं, कि नहीं की? वही मैं कहता था आपको बसीरत दे तो इंशाल्लाह खुद आपकी ये चीजें नोट करेंगे। एक तब्दीली आई कि हम तो इंट्रोड्यूस की गए, यानी हम अपनी जगह पर बड़ी अच्छी चीज है, लेकिन अगर हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र को रिप्लेस करने के लिए की जाएगी ये घटना है। और फिर जनरल नजर मुशर्रफ के दौर में सरकारी सतह पर जो हम प्रमोट की गई वो क्या थी? वो प्रवेश शराज की वो हम, न मेरा खुदा कोई और है न तेरा खुदा कोई और है, ये जुदा जुदा जो है रास्ते ये मामला कोई और है, समझे आप? यहूदी, आपको मालूम है कि यहूदियों के तमाम अकायद जो है हमारे जैसे हैं, वो अल्लाह को मानते हैं तौहीद के साथ। कुरान मजीद में किसी एक फिरके का जिक्र है जिन्होंने हजरत उज़ैर को अल्लाह का बेटा कहा था, वरना वो मौजूद नहीं है यहूदियों के अंदर,
अब जो योगी दुनिया में है वो सब मवाड़े में, अल्लाह को मानते हैं तौहीद के साथ, आखिर को मानते हैं, जन्नत दोजख को मानते हैं, हिसाब किताब को मानते हैं, बास बादल मौत को मानते हैं, तकदीर को मानते हैं, रिसालत के तसव्वुर को मानते हैं, नबियों को मानते हैं, फरिश्तों को मानते हैं, वही को मानते हैं, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से पहले पहले तमाम नबियों को भी मानते हैं, तो क्या वो मुसलमान है? नहीं। क्यों मुसलमान नहीं? वो हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का रसूल नहीं मानते, इसलिए वो मुसलमान नहीं। अब दोबारा उस हमद को पढ़िए, ना मेरा खुदा कोई और है ना तेरा खुदा कोई और है, ये जुदा जुदा जो है रास्ते, ये मामला कोई और है, ये किसको गाली दी जा रही है, ये किसको ताना दिया जा रहा है कि ये आपने आकर हमारे दरमियान तफरीक पैदा कर दिया। माजल्ला अगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र जो है वो पीछे कर दिया जाए तो फिर यहूदी और मुसलमान एक है, तो क्या हमें यह सौदा मंजूर है? क्या गुजरा वाले के इस इज्तिमा को यह सौदा मंजूर है? नहीं। तो हमें कोई ऐसी तौहीद काबिले कबूल नहीं है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाल कर हो, हमें कोई ऐसी हम काबिले कबूल नहीं है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाल कर हो, ये गैर महसूस तरीकों से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक तरफ करना, अल्लाह ताला की अथॉरिटी को चैलेंज करना कि अल्लाह ताला हलाल और हराम का हुक्म देने वाला है, जिसे वो हलाल कह दे वो हलाल है, जिसे वो हराम कह दे वो हराम है, जिसे वो जायज कहे वो जायज है, जिसे वो नाजायज कहे वो नाजायज है। इसी तरह अल्लाह का रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसे जायज कह दे वो जायज है, जिसे नाजायज कह दे वो नाजायज है, जिसे वो हलाल कह दे वो हलाल है, जिसे वो हराम कह दे वो हराम है। बहसियत मुसलमान हमें अपनी बुनियादी बातों को मजबूती के साथ सामना चाहिए, और ये जो कुछ नई नई इस्तलाहात जो आई हैं सेकुलरिज्म के तहत, ये सेकुलरिज्म ने नए नए अंदाज इख्तियार किए हैं, नए नए लिबादे ओढ़े हैं, ये सॉफ्ट इस्लाम क्या माने इसके, सेकुलर इस्लाम, और सेकुलर इस्लाम के मानी क्या है नोट कीजिएगा, जब भी वो सॉफ्ट इस्लाम का जिक्र आएगा तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र उसमें से गौर होगा, तौहीद को प्रमोट किया जाएगा, अल्लाह का जिक्र प्रमोट किया जाएगा। अकबर ने भी यही किया था ना, अकबर की रियाया की अक्सरियत हिंदू थी, वो मुसलमान था, कुछ परेशानी हो रही थी उसको हुकूमत करने में, तो मशवरा किया कुछ बिकाऊ और अमामी मिल गए, उन्होंने कहा असल चीज को तौहीद है, लिहाजा अल्लाह का जिक्र असल में होना चाहिए, वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र को जरा पीछे करते आप तो हिंदू मुसलमान एक हो जाएंगे। दीन इलाही बना, दीन अल्लाह नहीं, दीन इलाही मेरे खुदा का दीन, यानी हिंदू भी समझे कि ये मेरा दीन है, सिख भी समझे कि ये मेरा दीन है, यहूदी भी समझे कि ये मेरा दीन है, ईसाई भी समझे कि ये मेरा दीन है, मुसलमान भी समझे कि ये मेरा दीन है, दीन इलाही। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमारे दीन में जो हैसियत है हमें इसको पहचानना चाहिए। फिर तो सेकुलरिज्म ने खुद अल्लाह ताला के वजूद के बारे में बड़ी रड़ियां मारी, यानी अल्लाह ताला बहसियत खालिक और इलाह तो हो, यानी सेकुलरिज्म अल्लाह ने अर्ज किया था कि अल्लाह को मानने की इजाजत देता है, एक मानो, दस मानो, सौ मानो, हजार मानो, लेकिन क्या मानो? हां खालिक मानो उसको, इलाह भी मान लो, वर्दी और वर्जिब भी मान लो, बेशक पांच नहीं पचास ने बाधे पड़ा करो उसके लिए, सौ ने बाधे पड़ा करो, सारी रात ताजर पड़ा करो, हमें कोई इतराज नहीं, लेकिन रब ना मानो, अपना मालिक ना मानो। अगर तुम अल्लाह को मालिक मानोगे तो फिर इसका मतलब क्या है कि तुम इंतहा पसंद हो, एक्सट्रीमिस्ट, फंडामेंटलिस्ट। हां ठीक है, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मानो, लेकिन क्या मानो? एक सच्चा और जानदार शख्स मानो, बाखलाक इंसान मानो, अल्लाह के रसूल मानो भी सही तो बस, उसका ज्यादा ऐलान ना करो, इसलिए तफरीक पैदा होती है इंसानों के दरमियान।
और अगर तुम अल्लाह के रसूल पर जोर देते हो कि अल्लाह के रसूल थे, इसका मतलब है तुम एक्सट्रीमिस्ट हो, इंतहा पसंद, फंडामेंटलिस्ट। तो आज के असल जराइम क्या है? अल्लाह को अपना रब मानना और उसकी इताअत पर जोर देना। अगर मालिक है तो फिर उसकी इताअत करनी पड़ेगी, बाकी खालिक है क्या फर्क पड़ता है उससे। देखिए, इस हॉल का एक मालिक है, लैंडलॉर्ड, एक इसका खालिक है, बिल्डर है, जिसने ये दीवारें बनी थी, ये पिलर बनाए थे, ये लेंटर डाला था, ये फॉल्स सीलिंग की थी। इनमें से कोई आकर ये दावा कर सकता है कि क्योंकि ये कॉलम मैंने खड़े किए थे, ये दीवारें मैंने चुनी थी, लिहाजा मेरी इजाजत के बगैर आप अपनी मिसबाह नहीं कर सकते? ये हुक्म किसका चलेगा? लैंडलॉर्ड का चलेगा। अल्लाह की असल हैसियत क्या है? वो रब की है, मालिक की है। अब मालिक होने के नाते वो खालिक भी है, वो पालने वाला भी है, लेकिन असल ऐसी है। जैसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सच्चा और अमानतदार तो मक्के के मुशरिक भी कहते थे, काफिर भी कहते थे, लेकिन रसूल नहीं माना था, ऐसे आपको मालूम है कि मक्के के मुशरिक तौहीद के साथ अल्लाह ताला को इस कायनात का खालिक मानते हैं। शायद नई बात हो आपके लिए, कुरान मजीद के कई मकाम पर यह बात बयान हुई है, लाइक सल्तम मन खलक समावाद वलर्द लयकूलुन अल्लाह। अगर तुम इनसे पूछो कि आसमान और जमीन को किसने पैदा किया तो लाजमन कहेंगे अल्लाह ही ने पैदा किया। और सूरह यूनुस की आयत नंबर 31 तो हैरान कुन आयत है, कुल मैं यरज़ुकुकुम मिन अस्समाई वल अर्ض अम्मन यम्लिकु समा वल अब्सार वमन युख्रिजु अल हय्य मिनल मय्यित व युख्रिजु अल मय्यित मिनल हय्य वमन युदब्बिरु अल अम्र सयकूलून अल्लाह। इनसे पूछो कि तुम्हें आसमान और जमीन से रिज़्क कौन देता है, किसके कंट्रोल में है तुम्हारी आंखें और तुम्हारे कान, कौन मुर्दा को जिंदा से जिंदा से मुर्दा को पैदा करता है, और कौन कामों की तदबीर करता है? तो कहेंगे अल्लाह करता है। तो फिर तारफ करवाया गया अल्लाह तआला का, फजालकुमुल्लाह रब्बुकुम अल-हक, तो फिर वो अल्लाह ही तुम्हारा हकीकी आका है, हकीकी रब। इसलिए कि रब का लफ्ज अरबी जबान में इस्तेमाल होता था सरदारों के लिए, लॉर्ड, आकाओं के लिए, जबकि लफ्ज अल्लाह अरबी जुबान में कुरान मजीद के नाजिल होने से पहले भी अल्लाह ताला ही के लिए बना था, अल्लाह ताला ही के लिए बोला जाता। लेकिन कुरान मजीद ने अल्लाह ताला को जैसा तारफ करवाया वो क्या है, ज़ालिकुमुल्लाह व रब्बुकुम हक, वो अल्लाह ही तुम्हारा हकीकी रब है, हमी हकीकी आका है। लेकिन ये सेकुलर असरात जो है ये शरायत करते चले जाते हैं, इंसान इसी जोन में रहता है कि मैं मोमिन हूं, मैं बड़ा पक्का मुसलमान हूं, मेरा अकीदा बड़ा मजबूत है, लेकिन हकीकत में मुझे इकबाल ने कहा था कि ये फाका कश के मौत से डरता नहीं, डरा रूह मोहम्मद इसके बदन से निकाल दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।